घने जंगल में एक पत्थर अचानक चमकने लगा, लेकिन ये कोई साधारण रोशनी नहीं थी। जैसे ही कैमरा पास गया, पता चला कि उस पत्थर पर बैठा है एक विशाल एनाकोंडा, जिसकी चमकती चमड़ी पूरे इलाके को रोशन कर रही थी। उसकी स्किन से निकल रही हल्की हरी रोशनी मानो वो जंगल का कोई रहस्यमयी राजा हो, हर हरकत में डर और आकर्षण दोनों। जैसे ही वो हिला, पूरी चट्टान चमक उठी और आसपास का अंधेरा एकदम गायब हो गया। क्या ये सच है या सिर्फ एक रहस्य? ऐसे और अनोखे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।